अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, नमस्ते मेरी यूट्यूब फैमिली। सुबह 8 बजे की गुड मॉर्निंग आप सभी को। मैं जा रही हूँ अभी मदरसा बेटी को लेने के लिए। छुट्टी का समय हो गया है। सलाम करो फैमिली को, सलाम करो। खा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग बोल दो। गुड मॉर्निंग। क्या खा रहा है तुम लोग? पहला ये सुबेरे सुबेरे कहाँ से पाया ये? है अब्बू की दुकान से। हाँ। तो ये सुबेरे सुबेरे तुम लोग मीठा खा रहा है? हाँ साय फैमिली, अभी हम नाश्ता बना रहे हैं बच्चों के लिए। हाँ हाँ, दूध का पेड़ा है। तो मैं अभी इधर से वहीं छोक रही हूँ, इधर डालती हूँ डालडा। ज़्यादा मेरे को अच्छा नहीं लगता है। और इधर डाल दी हूँ दूध में सेवई, बलक रहा है। इधर है मेरा चाय थोड़ा सा बनाई हूँ उसी दूध में से निकाल के। और इधर है ब्रेड, चाय और ब्रेड। और इधर रखे हम लौंग इलायची तड़का देने के लिए सेवई का। तो इधर मैं डाल देती हूँ। ये फूटता है भाई, कटोरी में देखो फूट रहा है। कटोरी में इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं गंजी में डायरेक्ट दूध डाल दी। फूट मत भाई, फूटता है भाई। छोड़ देती हूँ मैं। झटपट वाला सेवई। तो आज संडे है फैमिली, हैप्पी संडे आप सभी को। और संडे स्पेशल में तो कुछ ना कुछ बनता ही है। मेरे बच्चे लोग घर में हैं तो हमने सोचा कि आज सेवई बना देते। तो देखो कैसा तड़का मारेगा। वैसे ढक दो, इसे को डाल दिए और इसी से ढक दिए। थोड़ा देर ढक के रखते हैं। आहा, क्या खुशबू है सेवई की। थोड़ा चला देते हैं। चीनी उनी सब डाल दिए हैं इसमें। सेवई गला नहीं है तो अभी हम इसको थोड़ा देर तक ऐसी हल्के आंच पे रखेंगे। देखिए अभी हम जा रहे हैं पहले चाय पीने के लिए। आइए फैमिली, चाय पी लीजिए। मैं ऐसी चाय बनाती हूँ भाई, देखो अपने लिए मैं ऐसी चाय बनाती हूँ। एकदम गाढ़ी गाढ़ी चाय, बिना पानी वाला और बिना छाने वाला चाय। तो चलो, तो इधर हमारा चाय ब्रेड निकल चुका है। और इधर है मेरा गर्म पानी जो इसमें मैं नींबू डाली हूँ, आधा नींबू। और इसको मैं पीऊँगी। नींबू का रस इसलिए डालते हैं ताकि हमारे पेट का चर्बी थोड़ा कम हो जाए। तो ये देखो इन लोगों का सुबह। चलो चलो नाश्ता करो तो पहले, चलो चलो नाश्ता करो। ये देखो लेके बैठ गया है, देखो सुबेरे सुबेरे फैमिली। ये देखिए टाइम कितना हो रहा, अभी 10 बजने वाले हैं। ये देखो बाल्टी में क्या क्या रखा है। ये नानी के बाल्टी में है, नानी बाल्टी दी है, उसमें क्या क्या रखा है? पेंसिल। ये देखो फैमिली, इन लोगों का ड्राइंग देखो भाई। ये ड्राइंग इनका बड़ा बहन बनाया है और इन लोग कलर भरता है इसमें। बनाने का काम वो करता है और कलर भरने का काम इन लोग करता है। देखो बना बना के छोड़ देती है, अब बता देती है ऐसा कलर भरना, ऐसा कलर भरना। तो इन लोग भरते हैं। चलो पहले नाश्ता कर लो बेटा, फिर भरना। लाइट चालू करके आओ, जाओ। इतना सर्दी हो गया हम सबको, खांसी सर्दी। तो रात में हम लोग भाप लेते हैं। ये देखो इसमें, तो ये देखो ये गंजी में हम लोग गर्म पानी करके, लाइट चालू करो। ये गंजी में गर्म पानी करके
हम लोग भाप लेते हैं विक्स डाल के। देखो विक्स इसमें तैर भी रहा है, तब जाके थोड़ा भी आराम आया है। और ये देखिए विक्स है, ये विक्स है, अभी भी खुशबू आ रही है इसमें से। तो आज 4-5 दिनों से लगातार हम लोग विक्स वाला भाप ले रहे हैं, सारे बच्चे मेरे और मैं भी। मेरा गला बैठ गया है फैमिली, खांसी के कारण मैं 2 दिन तक के लाइव भी नहीं आ रही थी। तो चलो चलो नाश्ता करो। ये लोग को स्कूल से रबड़ मिला है, देखो ये रबड़ मिला है, टायर। इसको भी तुम भी दिखाओ अपना। देखो ये रबड़ मिला है और पेंसिल मिला है लोगों को, और स्केल भी मिला है। काय के लिए मिला? काय के लिए मिला? हाँ क्या बर्थडे था किसी का? चलो चलो नाश्ता करो पहले, चलो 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 नाश्ता करो, नाश्ता रखा हुआ है। चलो चलिए फैमिली हम लोग नाश्ता कर लेते हैं, फिर आज दिन का पूरा दिखाते हैं क्या क्या काम करते हैं। बने रहिए। सो हाय फैमिली, ये देखो मेरे बच्चे लोगों को गिफ्ट मिला है भैया, कोई अंकल ला के दिए हैं। कौन दिया बे? ये देखो मेरा शुतुरमुर्ग निकाल रहा है, निकालो डब्बे के अंदर में, निकालो। ये निकाला, ये ओ अंकल को थैंक यू बोला। और एक मिला इधर भी है, इधर भी एक है। हमारा बड़ा दिख रहा है आप दोनों को, दिखाओ ठीक से दिखाओ। ये देखो, ये दे भाई, आती राजा आती राजा। मेरे शुतुरमुर्ग फाड़ रहा है ताकत से। और मैं इधर सिलाई कर रही हूँ अपना कपड़ा, बाहर में बैठ के सिलाई कर रही हूँ, सूट सिलाई कर रही हूँ, सूट और सलवार। तभी मैं सिलाई कर रही हूँ फैमिली, कटिंग नहीं दिखाई। तो पूरा कपड़ा इधर काट के रखी हूँ मैं, देखिए। चलिए मैं बना लेती हूँ फिर दिखाऊंगी। ये बड़ा खुश है, लो देख लो, बारिश गिरने वाला है, मौसम बहुत ख़राब हुआ है। घर के अंदर सिलाई कर रही थी, दिखाई नहीं दे रहा, इसीलिए मैं बाहर में लेके बैठी हूँ। देखिए सब कुछ कितना खुश है ये। चलिए मैं सिलाई करती हूँ। अल्लाह नहीं, अल्लाह नहीं। हाय फैमिली, निकला सर, तुम लोग के कारण काम नहीं कर पाऊंगी मैं। हाय फैमिली, सिलाई उलाई सब उठा के रख दी हूँ, क्योंकि मेरे को मेरे बच्चे लोग करने नहीं देते भाई। अभी मैं खाना बना रही हूँ, आलू गोभी की सब्जी। हाँ क्या चाहिए? कच्चा मत खा, पिछवाड़े में चुन्ना काटेगा। ले तो तेल गरम हो गया है, डाल दी प्याज। अब बज रहे हैं 2। देसी टमाटर आया है, ये देखिए। 2 टमाटर डालेंगे, टमाटर वाली सब्जी बनाएंगे। देखिए फैमिली, ये मेरे को चिमटी काट रहा है। ये देखो, दिन भर मेरे से लड़ाई करते रहता है भाई। देखो मेरे हाथ में कितना जोर से चिमटी काट रहा है ये। जाओ ना, जाओ उधर, जाओ ना, मेरे को खाना बनाने दे। क्या मेरा सब्जी जल जाएगा? मेरा कपड़ा पकड़ के खींच रहा है। जा भाग, जा जा अपने बाप को बता के आना, जा। मेरे को खींच रहा है फैमिली। देखो मेरे को खींच रहा है फैमिली, मेरा कपड़ा पकड़ के। देखो ये देखो, देखो ये ऐसे मेरे से झगड़ा करते रहता है ये। जा भाग जा मेरे पास से, जा। खाना बनाने दे मेरे को, झगड़ा ना कर, नहीं मैं अभी चम्मच मारूंगी, बता दे रही हूँ। देखो हिल रही हूँ मैं, जल जाऊंगी भाई।
आज इसका मूड ठीक नहीं है, नहलाना पड़ेगा, नहाएगा ना तब जाके इसका मूड ठीक हो जाएगा। अभी मैं अपने लाल को एक मिट्ठू वाला चीज दूंगी, अभी मिट्ठू वाला चीज दूंगी। रुको, रुक जा, सब्जी में पानी डाल दो पहले। रो रहा है फैमिली, मेरा शुतुरमुर्ग रो रहा है, मेरा कपड़ा पकड़ के खींच रहा है। अच्छा रुक जा, मैं अभी मिट्ठू वाला दूंगी। इधर देखो ना, देख लीजिए फैमिली, ये देखो मैं कहाँ लेके बैठ के बना रही हूँ खाना। जांग पे बैठाई हूँ, ऐसे लेके बैठ, देखो देखो, मेरे को खाना बनाने नहीं देता ये, झगड़ा कर रहा भाई मेरे से। हा? तो मैं अभी सब्जी बना ले रही हूँ, शाम को सब्जी नहीं बनाऊंगी। चावल में भी सीटी लग गया। तो गोभी मैं बड़ा बड़ा रखती हूँ, मेरे को पिद्दू गोभी अच्छा नहीं लगता है। ये देखो गोभी, इतने बड़े बड़े हम गोभी रखते हैं। ये देखिए, गोभी गल जाता है ना पकने पे। चलो, तो चावल बन के रेडी हो गया है मेरा, एक सीटी और लगेगा। एकदम मेरा शुतुरमुर्ग देख लो। मेला बच्चों को कौन माला बाबा लिया, मेला राजा बेटो को कौन माला लिया, मेला हीरा को कौन माला ले, मेला कबूतर को कौन माला, मेला कुकू को कौन माला, मेला चुग्गा को कौन माला ले, ये मेरा मैना बुलबुल को कौन मार दिया ले। क्यों लोला ले तू, क्यों लोला? इधर देख लो फैमिली के चार देख लो, देखो कितना रोया है फैमिली, मेरा बच्चा कितना रोया है, कितना रोया, कितना रोया। ऐसी सब लोग मारते लेते मेरा बेटा। उसका वैसी कलर ही है वो हम हमारा ना, हमारा वीडियो को कैप्चर कर रहा है, हमारा वीडियो को साफ करने का है वो जो आ रहा है येलो येलो ना, वो इसीलिए। हाँ उसी को मैं बोल रही हूँ। हाँ तो फैमिली वो वीडियो बन रहा है ना, तो उसमें गोल सा एक आ रहा है, उसी को पूछ रहा मम्मी ये क्या चीज़ आ रहा है, तो ये मैं बता रही हूँ। वही है मेरी जान, वही है। छोटा सा क्या है वो? कुछ नहीं है भाई, छोटा सा तो ये है छोटा सा मेरा, ये तो छोटा सा, बहुत बदमाशी करता है। लूंगा मैं, बता दे लूँ कौन लूंगा चुको। चलो नहला दूँ कल। चलो पानी गिर रहा है, क्या नहलाऊं, मेरे को गुस्सा लगता है तब। चलो नहला देती हूँ गर्म पानी करके। चलिए फैमिली, खाना मेरा बन के रेडी हो गया है, सब्जी बस बनना है, चावल बन चुका है और जा रहे हैं। पहले बच्चे लोगों को मुंह में ठूस देंगे, फिर उसके बाद नहलाएंगे, है ना बेटा? क्या नीचे पूरा आटा मत लगाओ, नीचे पूरा आटा गिर चिपक रहा है भाई पूरा रास्ते में। हाय फैमिली, शाम का खाना बन रहा है, पूड़ी सब्जी दोपहर में बना लिए थे, सब्जी दोपहर वाला है, गरमा दिए हैं और अभी पूड़ी बना रहे। गला हमारा बैठ गया है, बच्चों का गला बैठ गया है। अब जा रहे हैं खाना वाना खाने के बाद, और जो है गर्म पानी से कुल्ला करेंगे। सब करोगे ना गर्म पानी से कुल्ला, नमक डाल के? और ये देखो आटा लेके क्या कर रहा है लोग, ये देखो क्या कर रहा है। अभी मैं घुमा के लेके आई हूँ इन लोगों को, और घुमा के लेके आए तो मेरा शुतुरमुर्ग जो है ना, मेरा गर्दन पकड़ के लटका हुआ है। मैं नहीं जाऊंगा, मेरे को और घूमना है, मेरे को और घूमना है। जल गई है देखो, ये
बात करने में भी देखा है ना, दिखाया है ना फैमिली को। चलो चलिए फैमिली, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। अपनी लाइफ स्टाइल करके ब्लॉग में दिखाएंगे कल क्या खाते हैं। गए थे घूमने के लिए, बोले क्या वीडियो बनाए, एक तो बारिश का समय है, मोबाइल लेके जाएंगे तो मोबाइल भी भीग जाएगी, इसलिए मोबाइल लेके नहीं गए। चलिए वीडियो सपोर्ट करिए, दुआओं में याद रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, गुड नाइट, बाय बाय।